Assalamualaikum. Hi there. We go today C1 Nokia. We need to change the charging pin. It's broken in there. So we'll just open the bottom piece. हम नीचे से इसको खोलेंगे जी. इसके सारे स्क्रू उतार लेंगे. हमने इसकी चार्जिंग पिन बदलनी है. C1 Nokia है ये. तो अभी ये स्क्रू खोलेंगे. ये टूटी हुई है चार्जिंग पिन. So we're going to remove the screws and open this piece. That's your ringer. स्क्रू उतारने के बाद ये उतारेंगे ये. उसके बाद इसको यहाँ से लूजन अप करेंगे. विल लूज दैट. वाइब्रेटर विल कम ऑफ. नाउ द बोर्ड कैन कम आउट. द रिंगर द एरियल कनेक्टर भी उतार लेंगे जी. क्योंकि ये टूटी हुई है इसलिए हम इसको सिर्फ इसको चेंज करेंगे चार्जिंग पिन को. इट्स ब्रोकन, दैट्स व्हाई वी गोइंग टू चेंज ओनली दिस चार्जिंग पिन वंस इट इज रिमूव्ड. एयर बहुत तेज है. सेट द एयर. सो विल जस्ट हीट अप अ बिट. 280 300 इज इनफ. This has glue here, you see. So just spread it around. This comes out. 280 300 पे इसकी एयर रखी है और इसको दीजिए थोड़ा सा. मिनट है, आधा लगेगा, ये उतर आएगी. अब हम नहीं लगाएंगे तो सोल्डरिंग आयरन से लगाएंगे. इसके ऊपर थोड़ा सा ग्लू लगा होता है चार्जिंग पिन के ऊपर. यहाँ पे वो ब्लैक कलर की स्ट्रिप होती है. इट हैज़ अ स्ट्रिप लाइक ग्लू स्ट्रिप on the charging pin, so you can just heat up and just remove it with the tweezer. It should come off easily, so you can see all the points. सारे पॉइंट आपको नज़र आ जाएंगे जब वो ग्लू उतर जाए. बहुत ज़्यादा जोर ना लगाइएगा, ये इसके ट्रैक्स भी उतार देगा. Don't put too much force on it. It can remove the tracks also. Now we can solder the new pin. I hold it like that and just heat up the soldering from the bottom. Should pierce in there. इसको ऐसे पकड़िए और मैं तो हाथ से ही करता हूँ जी. तो ये सारी तरफ से इसको थोड़ा सा हीट करेंगे तो pierce हो जाएगा, सारा अंदर चला जाएगा. 1 2 3 4 चारों तरफ से. After that it's gone in there. You can just solder the points one by one. जब ये पिन लग जाएगी जी तो सोल्डर कर लीजिए, थोड़ा थोड़ा लगा दीजिए चारों पांचों पॉइंट्स के ऊपर. हर किसी का अपना तरीका है. हम इसको एक दफ़ा सोल्डर लगा लेंगे, फिर उसके बाद ऐसे एक एक पिन पे लगाता जाऊंगा मैं. I'll put one by one. ने पेस्ट लगाई इसी में. I did put some paste. You can see now that all the pins are properly soldered. Now we're going to install it back. As you can see, it's nicely bolted to the board. So make sure, otherwise you can just one more trick I can show you a little bit. मैं आपको एक दूसरा तरीका बताता हूँ. एक टांग लगा के इसके अंदर इसको यहाँ पे प्रेस कीजिए, ये पूरी की पूरी इस तरह घुस जाएगी चारों साइड पे. हाथ से भी लगा सकते हैं इसको ऐसे. उसके बाद इसको सोल्ड कर लीजिएगा. अब हम इसको टेस्ट कर लेते हैं. नाउ वी गोइंग टू टेस्ट इट. पुट द बोर्ड बैक. बोर्ड वापस रखिए. इसका वाइब्रेटर लगा दीजिए, एरियल कनेक्टर लगा दें, क्लिप लगा दें वापस. पुट द क्लिप बैक. नाउ वी कैन पुट द रिंगर. नाउ वी पुट द बैटरी एंड पुट इट ऑन चार्जिंग एंड टेस्ट इट. अब हम बैटरी लगा के इसका टेस्ट करते हैं. आप देख सकते हैं जी कि ये चार्जिंग कर रहा है. यू कैन सी दैट इट्स चार्जिंग क्लियरली. Yeah, now it's clear. You can see that it's charging. Now we have put all the screws back. So that's how simple it is to change a charging pin on Nokia C1. आसानी से चेंज हो जाती है जी Nokia C1 पे चार्जिंग पिन ऐसे.
प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, मुझे वॉच टाइम और सब्सक्राइबर की ज़रूरत है। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू वेरी मच। अंटिल नेक्स्ट टाइम, गुड बाय। अगली दफ़ा तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।